के खिलाड़ी टीम ऑरेंज डॉग से। कुछ ऐसा ही स्प्लिट टीम सोल ने भी लिया और ऐसे शॉट्स में कई बार हमने देखा कि महारत हासिल कर लेते हैं स्काउट। ऐसे ट्राई जरूर से कर रहे हैं बट क्या यहाँ से सोल स्काउट निकालने की कोशिश कर रहे थे। 7 अभी बगी की मदद से आगे बढ़ेंगे एंड स्काउट ग्रेनेड लेके तैयार है। आई डोंट थिंक स्पोर्ट्स से पर हाथ इंफॉर्मेशन ग्रेनेड आएगा एंड एक नॉकआउट आता हुआ। ड्रीम ओपी भी यहाँ पे लो रहने वाले हैं बट स्काउट के लिए दिक्कत ये है कि दैट्स इट, उनके पास और कुछ नहीं रहेगा। हाउ डू यू डू इट? S686 के साथ साथ इस रेंज पे नॉकआउट ओनली स्काउट कैन डू इट। ये शॉर्ट गन थी ना, नाम उसका शॉर्ट गन रहता है बट स्काउट तो यहाँ पर एक डिसेंट डिस्टेंस से 1v2 कर चले जाते हैं।